स्टार्ट। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा जाम लग चुका है क्योंकि यहाँ पे हो चुका है लैंडस्लाइड। और आसान है भाई तेरी गल कर रहे हैं, उधर गल कर रहे हैं, तो बोलो ना कुछ। वो सामने लाइव लैंडस्लाइड हो रहा है भाई, खतरों का काम है इधर, भाग कर आना पड़ता है इस साइड। नजर हटी दुर्घटना घटी, वही काम है इधर। सत श्री अकाल साਰਿਆਂ ਨੂੰ, मेरा नाम है शरणजीत सिंह कलसी। आज मैं अपने लाइफ का पहला ब्लॉग बनाने जा रहा हूँ, तो मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस तो है नहीं कि कैसे क्या क्या बोलना है, तो मैं फिर भी ट्राई करूँगा कि आपको जितना मतलब इन्फॉर्मेटिव चीज़ें बता पाऊँ और जो हमने एक्सपीरियंस किया रास्ते में दिखा पाऊँ सारा क्या क्या हुआ। तो अपन ने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी चंडीगढ़ से। चंडीगढ़ से श्रीनगर के लिए डायरेक्ट कोई ट्रेन नहीं है, तो उसके लिए पहले हमें उधमपुर उतरना पड़ता है, जहाँ से उधमपुर से बनिहाल के लिए हमें बाय टैक्सी या कोई बस से जाना पड़ता है, जिसका कोई चार्जेस 200 से 500 के बीच रहते हैं शेयरिंग टैक्सी के। कोई आप पर्सनल ना करवाना कोई, मेरा तो यही सजेशन है, ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ेगा 7-8 हज़ार। उसके बाद बनिहाल से स्टेशन से सीधा ही श्रीनगर स्टेशन के लिए आपको ट्रेन मिल जाएगी, जो 50 रुपीज़ की चार्जेस होंगे मेरे ख्याल से, इतना ही है उसका कुछ। तो अभी यहाँ पे एक टैक्सी मिली है जो हमें 6-7 हज़ार कह रहा है कि छोड़ देंगी, पर हमने कहा नहीं रहने देते हैं। तो स्टेशन के बाहर से तो महंगा ही पड़ेगा, पर आपको एक एम एच चौक जाना पड़ेगा। आप चाहे ऑटो से चल जाओ, ये एम एच चौक, यहाँ पे आपको काफ़ी सही रेट में बसेस भी मिल जाएगी, 200 रुपये की शायद मिल जाएगी बस, और टैक्सी भी शेयरिंग टैक्सी 300-400 की मिल जाएगी। तो सीधा ही बनियाल स्टेशन जाएगी आपको लेके। मैंने अपना ये जो ट्रिप है इसमें पैकेज लिया था इसका श्रीनगर टूरिज़म से, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका। मुझे काफ़ी बजट फ्रेंडली लगा एज़ कम्पेयर टू बाकी जो ट्रिप्स और पैकेजेस थे वहाँ पे। तो अभी जाएंगे हम बनिहाल स्टेशन। उधमपुर से बनिहाल का रास्ता 3 से 4 घंटे का होगा, और वो एक वहाँ पे जो ट्रेन चलती है रेगुलर टाइम पे, जो उनका एक टाइम टेबल लगा होगा वहाँ पे, आपको मैं दिखा दूँगा। उस हिसाब से अपना अरेंज रखना है, कैसे अपना टाइम टेबल करना है, आपको किस टाइम पहुँचना है श्रीनगर। भाई असी फस गए जाम च, कहते 5-6 घंटे तक तो निकलना नहीं जाम। पहला दिन काफ़ी हद तक खराब हो ही गया श्रीनगर का। प्रिंस जी ਤੁਹਾਡਾ कुछ हैगा तो दिलों आ रहा आवाज़ कि हाँ भाई इतने जाम जूम लग गया है? ये भी एक जर्नी का पार्ट है। 2 मिनट माइक आ जाते हम बोल। ये भी एक जर्नी का पार्ट है। ਤੁਹਾਡਾ क्या क्या कहना है? एक्सपीरियंस करना चाहिए। ये सब कुछ इस बंदे करके होए। ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਰਕੇ? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੋਲੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਇਹ ਜਾਮ ਲੱਗਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਮੋਲੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜੇਬ 'ਚ 3-4 ਦੀ ਜੇਬਾਂ ਕੱਟ ਲੀਆਂ ਸੀ। थोड़ा बुद्धू मैं सुना सारा जहान ने काट लिया, तो जेबा कट तेरी लिया। तो गाइस अभी हम उदयपुर से बनिहाल जा रहे थे, बट ड्यू टू द उदयपुर उधमपुर स्टार्ट ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ जगह ਇੰਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਚਲਦੀਆਂ ਨਾ ਤੇ हिंदी पंजाबी मिक्स कर दे हैं, उर्दू बोलना। जैसे कि अभी ट्रेन की जर्नी हमारी खत्म हुई है उधमपुर से। चलो थोड़ा सा ट्रैफिक हटा था, शुरू है फिर दोबारा अपना, बस 5-10 मिनट ही चली थी और आगे तक फिर आके जाम लग गया। चल प्रिंस मार हिम्मत, पानी जब ही नहीं गया यार हद। 3 घंटे जाम में वेट करने के बाद हमने सोचा कि हम पैदल चल लेते हैं। जी फ्रेंड्स देख लो फिर लैंडस्लाइड दे नुकसान किन्ने ने।
रामबन कोई जगह बताई है उन्होंने, वहाँ से इन्होंने कहा है कि न्यू बस पकड़ो, 6 किलोमीटर चलो पैदल। पूरे रास्ते में काफ़ी कंस्ट्रक्शन चल रही है, टनल्स, ब्रिजेस, रोड्स वगैरह सब कुछ बना रहे हैं। अपन ने सुना कि आगे लैंडस्लाइड हो रहा है, उस करके बहुत ज़्यादा जाम लगा हुआ है। रामबन से पहले काफ़ी जाम लगा हुआ है, तो कहते ज़्यादा गाड़ियों को वहाँ से जान नहीं दे रहे। पसीने निकल रहे हैं, दिमाग खराब हो गया। दिमाग ख़राब हो गया यार। चलते चलते कैसा महसूस कर रहे हैं आप सब? डरते नहीं हैं? नेवर एक्सपेक्ट एनीथिंग। सुन लो भाई गल, इस तो 2 मिनट से भूल भी जाना। लो फ्रेंड्स, लगता पहुंच गए आप जिथे लैंडस्लाइड होया सीगा। चल नकली बॉडी इशू तक पहुंच चुके हैं। कुछ टनल का कोई काम चल रहा है मेरे ख्याल से इधर। मुश्किल है भाई यहाँ पे, अगर तुम फंस जाओ। यही है जाम की जड़। ये हो रहा है यहाँ पे लैंडस्लाइड, इसके कितना रफड़ा पड़ा हुआ था। सामने लाइव लैंडस्लाइड हो रहा है भाई। खतरों का काम है इधर, मरने वाला काम है। भाग कराना पड़ता है इस साइड। नजर हटी दुर्घटना घटी, वही काम है इधर। हर जगह ही ऐसा काम है। और रास्ता थोड़ा ध्यान से करना। हमें तो उतार दिया बस से, ना टैक्सी वगैरह पक्का रखना भाई। तो यहाँ से हमने एक छोटा टेम्पू पकड़ लिया यहाँ पे, जो हमें सिर्फ 150 में छोड़ेगा बनिहाल रेलवे स्टेशन। यहाँ से रास्ता होगा कम से कम 1 घंटे का शायद रास्ता है यहाँ से। लेट्स होप ठीक ठाक हो, वीडियो ना मिले दोबारा। अंधे जगह लाया कितने भी सो जाता है भाई, फील ही नहीं होता है। पहुंच गए बनिहाल रेलवे स्टेशन फाइनली। जान कटती भाई ने था सच्ची भाई। थैंक यू सब, बड़ा अच्छे से भगाया गाड़ी को उसने तेजी। चल भाई चढ़िए, पहुंच ही गए बनिहाल स्टेशन। अनप्रोफेशनल कैमरामैन भाई। आप टाइम टेबल देख ही सकते हो बनिहाल रेलवे स्टेशन का यहाँ पे।
अभी हम जाएंगे मजूम, क्योंकि हमारा जो टैक्सी से जो हमें पिक करेंगे वहीं से करेंगे बोट हाउस के लिए। आगे चलो, एक और बैग चाहिए। ये रही ट्रेन, पूरे 2:45 2:45 पे निकलेगी। तो अभी तो हम सीधा मजूम जा रहे हैं, क्योंकि मेरे टैक्सी ड्राइवर ने वहीं से मुझे पिक करना है। पर आप लोगों को वहाँ इतनी दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा श्रीनगर आप उतर जाना। श्रीनगर से आपको कोई टैक्सी कैब मिल जाएगी, आपको वहाँ से 40-50 की मिल जाएगी शेयरिंग टैक्सी, जिधर भी आपको श्रीनगर में जाना होगा। यहाँ रैंडम सीटी मिलती है, कोई फिक्स नहीं होती सीट। पहुंच गया ऑलमोस्ट डेस्टिनेशन। डेढ़ घंटा पड़ा बस अभी। ये सीधा जाएगी अपना, हमने जो उतरना है रोज़म कुछ जगह से पक्का याद नहीं है, 4:30 पहुँचेंगे वहाँ पे। बाकी हम वहाँ से कैब रिसीव कर लेंगे। तो ये आगे श्रीनगर रेलवे स्टेशन, यहीं पे आप लोगों ने उतर जाना है। वही पहुंच गए मजूम ही कहते हैं शायद। इस हमें कैब में जाना है, मैंने फर्स्ट डे चेकिंग पर बोट हाउस। मैं आपका नाम नासिर भाई लेके जा रहे हैं हमें, यही हमें गाइड करेंगे आज, हो सकता है बाकी 4 दिन की। अभी ठीक बैठे हो? तू क्या चुक रहा था भाई? बहुत मौसम ठंडा है यार, बढ़िया बहुत। वैसे है ना, इंश्योरेंस आरसी पोल्यूशन यहाँ पर भी देखते हैं, पर यहाँ पे तो वो होगा ना जैसे मेन श्रीनगर में। जैसा कि आपने देखा होगा कि लैंडस्लाइड हुआ था पहले, तो उस करके अपना जो पहले दिन का जितना ट्रिप का था घूमने का लोकल श्रीनगर में, जैसे कि मुगल गार्डन में बहुत जगह यहाँ पे घूमने के लिए, गार्डन्स बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, बोटैनिकल गार्डन वगैरह सारा ख़राब हो चुका है। तो पैकेज में तो अभी उसके हिसाब से कोई एडजस्टमेंट होने सी रही, तो ये चीज़ें आपने पहले ही देख लेना। अगर आप बाय रोड वगैरह आ रहे हो तो क्या क्या आपको फेस करना पड़ सकता है। पहले दिन इस करके ट्रैफिक जाम जो हुआ था रास्ते में, उस करके हो सकता है ख़राब। वहाँ पर उसको बोलते हैं बादाम बाग, उधर होते हैं बहुत सारे आज। कावा बड़ा फेमस है यहाँ। कश्मीरी कावा। क्या कहवा? हाँ हाँ, कहवा विंटर में मज़ा आता है। हमारे यहाँ पे आते हैं आपके यहाँ से कश्मीर से सूट वगैरह बेच रहे हैं, तो हमारे साथ बहुत प्यार है। हमारे ना घर में तो अभी आप जा रहे हैं श्रीनगर टूरिज़्म के ऑफिस में, एकदम डल लेक के सामने ही है। तो अभी आएंगे, डिस्कस करेंगे क्या क्या प्लान है बाकी दिन कैसे कहाँ जाना होगा। तो एक बार यहाँ आना ही पड़ता है, बढ़िया है। ये है बड़ी फेमस डल लेक, शिकारा राइड के लिए सबसे ज़्यादा फेमस यही है स्पॉट। ये स्पॉट शिकारा राइड तो वैसे काफ़ी होते हैं यहाँ पे डल लेक की, काफ़ी कॉर्नर्स में होता है, पर ये जो मेन स्पॉट है यहाँ के लिए।
शिकारा राइड का कुछ घंटों के हिसाब से है कोई हिसाब, 500 से लेकर 1000 तक के चार्जेस होते हैं, पर आप 600 में भी कर सकते हो 2 घंटे तक मेरे ख्याल से, या 3 घंटे तक भी मैक्सिमम है। अगर सारा दल लेक घूमना है तो 3 घंटे मैक्सिमम है। तो आपको 1500 2000 300 मांगे, इतना कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। 500 से 1000 के बीच में आराम से हो जाता है सारा, जस्ट 1000 मैंने ज़्यादा बोल दिया, 500 में हो जाता है। अभी पहुंच गए फिर डल लेक। अपने बोट हाउस में जा रहे हैं, थोड़ा परमल भी दिखा दीजिए। ये आ गया अपने बोट हाउस की, और हमारा फर्स्ट डे अपना स्टे यहीं पे है। न्यू ग्रीन पता नहीं कौन सी, अंदर तक है, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लोकेशन ना। बाहर सीटिंग के लिए होगा ना, सीटिंग है बाहर स्नैक्स वगैरह खाने के लिए। चलो आगे जा रहे हैं भाई, अब देखते हैं कहाँ तक जाएगी अपनी। यहाँ पे अंदर मार्केट्स भी है, और रात के टाइम तो यार लाइट्स में क्या है यार, क्या चमक रही है यार। ये सारे देख रहे हो भाई यार, मार्केट ही मार्केट। वाह, टूरिस्ट भी काफ़ी ठीक ठाक आ रखा है। ये बोट तो नहीं टकराएगी? ओह भाई बच गए। आपका ऑर्डर है? डक्स भी है इधर वैसे, मुझे पता नहीं कैमरे में दिख रही होगी, आप देख सकते हो, नहीं दिख रही होगी कैमरे में। हाँ, तो जैसे पहले बताया था मैंने आपको कि मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस तो है नहीं है मिर्च मसाले लाकर बोलने का, पर जैसे जैसे टाइम के टाइम अपना सीखते रहेंगे भाई, बढ़िया। और अभी तो फर्स्ट डे कवर किया, बाकी और 4 दिन है। आप प्लीज़ सब्सक्राइब करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। मॉल है शॉपिंग का, टूरिस्ट घूमने का, और लाइटिंग जो है, लाइटिंग बहुत अच्छी है यार। लेफ्ट साइड आर्मी कैंप है, वो लाइट्स लगी है जो है परम, वो जो ऊपर लाइट्स लगी आर्मी कैंप है। आर्मी कैंप है। अच्छा, वो वहाँ माउंटेन पे, पहाड़ पर। भाई यहाँ बंदा आए भाई, आराम से, मेरा तो कहना है स्नैक्स नुक्स लाए, अपना चिल मारे सामने। भाई क्या है, एंजॉय है यार पूरा, उमर जी को एंजॉय पूरा है। फर्क अलग है, हम भाई लड़ भी लेते हम तो वैसे ही, भाग्य भी किधर। अब क्या कह रहा बोलू, पूता डर नहीं है यार, झूठ बोलता है। सागर जी ने आज डराया ना सारे ਨੂੰ, ਇੱਕ ਆਂਟੀ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਡਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਬਾਥਰੂਮ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। भाई पूत हो सकते हैं थे, याद रखी। अच्छा भाई, तो अपने जो पैकेज में डिनर और ब्रेकफास्ट इंक्लूड है, तो खाना पीना सारा अपना यहीं पे है। बाकी जो हम बाहर से स्नैक्स वगैरह ला रखे हैं, बियर, कुछ भी खाने पीने को चाहिए स्नैक, यहाँ पे ठीक है, काफ़ी बढ़िया है, लेकर आए, एंजॉय करो। शेरू बैग आगे गेम खेली थी रेजिडेंट इवल, उसमें भी ऐसा माहौल था।
बढ़िया जी बढ़िया। थैंक यू थैंक यू। ये भाई अपना यहाँ से ये व्यू है, बढ़िया नहीं घास चलो कह सकते बट ठीक है, सुबह देखेंगे बाकी सन मॉर्निंग शूट करना अच्छा हो अच्छा रहेगा। और सो ये चली जा रहा है मेरा व्लॉग बना रहा है यूट्यूब के लिए। या फिर अपना रात का नाइट स्टे बोट हाउस में। यहाँ पे हमें 2 रूम मिले हैं मेरे 4 दोस्तों के लिए ना। तो ये हमारा पहला कमरा ये रहा, ठीक है भाई। ये यहाँ वॉशरूम यूज़ मिले हैं, ये तो कभी लाइफ में यूज़ ही नहीं किया यार। बस क्या कर रहे भाई यार। फाइनली भाई कुछ अच्छा हो रहा है आज, इतना कुछ होने के बाद कुछ अच्छा होना शुरू हुआ है। बस सिर दर्द करा दिया भाई इसने भी, सिर दर्द हो रहा है, पहले पैरासीटामोल ही खाऊंगा उसी में। चलो ठीक है भाई, बाकी करते हैं आपको सुबह बताते हैं।